નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સ્વાગત છે આ કાવ્યના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને

प्रकृति के तत्व क्या पूछ रहे हैं जवाब प्रकृति प्रकृति के तत्व पूछ रहे हैं कि वीरों का वसंत कैसा होना चाहिए तीसरा प्रश्न बधु वसुधा में क्या परिवर्तन आया वसुधा रूपी वधु का अंग अंग पुलंग पुलंकित हुआ है चौथा तो प्रश्न कवियत्री कुरुक्षेत्र से क्या कहते हैं कवि कुरुक्षेत्र से कहते हैं कि तुम जाकर देशवासियों को अपने अनंत अनुभवों के बारे में बताओ पांचवा प्रश्न कवियत्री की कलम की क्या विशेषता है कवि की कलम की यह विवस्था है कि वीरों का वसंत कैसा हो यह कुछ खुलकर लिखने की उसे अनुमति नहीं है त्यार पची प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न वीरो का कैसा है वसंत ऐसा कौन कौन पूछ रहे हैं विरोका कैसा हो वसंत ऐसा हिमालय पर्वत सागर पूर्व पश्चिम दिशाई पृथ्वी और आकाश तथा क्षितिज भी यही प्रश्न पूछ रहे हैं बीजो प्रश्न कह दे अतीत अब मौन त्याग ऐसा कवियत्री ने क्यों कहा है जवाब देश के इतिहास में वीरता और पराक्रम दिखाने वाले अनेक शुरवीर हो गए हैं। इनसे हम अपनी स्वाधीन इनसे हम अपनी स्वाधीनता और गौरव की रक्षा के लिए बलिदान देने का पाठ सीखते हैं इसीलिए कवियत्री ने कह ऐतिहासिक घटनाओं के आधार पर कवियत्री ने वीरो का वसंत के साहो यह बताया है जवाब हनुमान द्वारा लंका को जलाना कुरुक्षेत्र में महाभारत युद्ध हल्दी घाटी में राणा प्रताप तथा सम्राट अकबर का युद्ध तानाजी द्वारा सिंहगढ़ विजय से विजय ये हमारे इतिहास की बहुत प्रेरक घटनाएं है इनके के इन्हीं के का आधार पर कवियत्री ने वीरों का वसंत के साहो यह बताया है त्यार पी प्रश्न नंबर तर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखिए पहला प्रश्न है वीरों का कैसा है वसंत इस पंक्ति को अपने शब्दों में कविता के आधार पर समझाइए वसंत ऋतु चारों तरफ बिखरे अपने प्राकृतिक सौंदर्य के कारण सबसे सुंदर ऋतु मानी जाती है सुंदर सुगंधित और रंग-रंग के फूल भोरों का गुंजन रंग-बिरंगी उड़ती तितलियां और सुहावनी हवा इस ऋतु की विशेषताएं हैं परंतु यह वीरों का वसंत नहीं है वीरों का वसंत वह है जिसमें स्वतंत्रता और के लिए संघर्ष होता है वीरो का वसंत वह है जिसमें अन्याय और अधर्म का नाश करने के लिए हस्ते हस्ते अपना बलिदान देते है त्यारछी बीजो प्रश्न हल्दी घाटी और सिंहगढ़ से कवि का क्या तात्पर्य है मुगल सम्राट अकबर अनेक राजपूत राजाओं को अपने अधिक करना चाहता था परंतु सफल नहीं हुआ महाराणा प्रताप अपनी स्वाधीनता गवाने के लिए तैयार नहीं हुए अंत में हल्दी घाटी के मैदान में अकबर और राणा प्रताप की सेनाओं में भयंकर युद्ध हुआ इसी प्रकार सिंहगढ़ भी मुसलमान शासक के अधीन था उस पर अधिकार करने के लिए शिवाजी महाराज के वीर सरदार तानाजी ने उस पर आक्रमण किया कड़ी टक्कर के बाद सिंहगढ़ हाथ में आ गया पर अद्भुत वीरता दिखाते गए हुए तानाजी मालसुरे शहीद हो कवियत्री कहना चाहती है कि हल्दीघाटी और सिंहगढ़ के संघर्ष बताते हैं कि वीरों का वसंत कैसा होना चाहिए त्यार पची त्रिजो प्रश्न हे कलम बंधी स्वच्छंद नहीं ससंदर्भ समझाइए वीरों का कैसा हो वसंत यह कविता तब लिखी गई थी जब देश पर अंग्रेजों का शासन था अंग्रेजी सत्ता ने देश में दमन चक्र चला रखा था उस समय अंग्रेजों के अन्याय के विरुद्ध लिखना अपराध माना जाता था ऐसा लिखने वालों को कड़ी सजा दी जाती थी उनकी रचनाएं जब्त कर ली जाती थी उसी संदर्भ में कवयत्री लिखती है कि मेरे लिखने पर पाबंदी है मैं चाहूँ तो भी कुछ खुलकर लिख नहीं सकती વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે ધોરણ વિષય છે હિન્દી તેમાં કાવ્ય તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ ત્રેવીસની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો